अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आसिफ निज़ामानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आसिफ निज़ामानी। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है टेक से रिलेटेड मैं वीडियोस अपने चैनल पे लाता रहता हूं। तो आज हम बात करने जा रहे हैं इस सर्किट वेल्डिंग मशीन के बारे में। तो ये 1 महीना मैंने पहले ख़रीदी थी यार, काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ है। हम अपने घर में छोटे मोटे कामों में यूज़ कर सकते हैं। अक्सर हमारे घर में जो लोहे के दरवाजे होते हैं ना, वो पानी से जंग जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, तो हम उसको भी घर में ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा काफ़ी चीज़ों को हम अपने घर में वेल्डिंग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मशीन है, ये इसकी कंपनी है, आप देख सकते हैं प्रेस कोट के नाम से इसकी ये कंपनी आ रही है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, ये इसकी वेल्डिंग राड्स है, जिसमें एक जो है 12 नंबर की है। मतलब आपको अगर हल्की वेल्डिंग चाहिए तो उसके लिए आप ये यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बड़ी वेल्डिंग चाहिए, थोड़ी हेवी वेल्डिंग करनी है, तो आप ये 10 नंबर राड भी यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, इसकी बात करते हैं इसकी स्पीड की। अगर आपको बारीक लोहा जो है वेल्ड करना है तो उसके लिए आप इसकी स्पीड कम रखते हैं ताकि अच्छी तरह से वेल्ड हो जाए। अगर आपको हेवी वेल्ड करनी है, कोई बड़े लोहे को वेल्ड करना है, तो उसके लिए आप इसकी स्पीड ज़्यादा करें तो बेहतर रहेगा। तो अमूमन में इसको तकरीबन 60 पे हम यूज़ करते हैं। तो अभी मैं आपको इसकी वेल्ड भी करके दिखाता हूँ। अभी मैं इसको 60 पे रख के इसकी वेल्ड करता हूँ। और फ्रेंड्स, इसके अलावा इस डब्बे में मुझे कुछ चीज़ें मिली थी इसका ब्रूश वगैरह हो गया, और ये चीज़ें मिली थी इसकी, और इसके अलावा ये सेफ्टी कवर। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, सेफ्टी मस्ट है, सेफ्टी आप लाजमी करें। एक तो ये यूज़ करें, और इसके अलावा वेल्डिंग के दौरान आप अपने गले में कोई कपड़े का टूवेल वगैरह यूज़ करें तो बेहतर है, क्योंकि ये स्किन के लिए भी ख़तरनाक है, इसलिए आप कपड़ा लाजमी यूज़ करें अपने गले में। तो फ्रेंड्स, अब हम करते हैं इसकी वेल्डिंग। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारी अच्छी तरीके से वेल्डिंग हो रही है, आपको दिखा रहे हैं, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से ये वेल्ड कर रही है मशीन इस साइलेंसर को। बिल्कुल फ्रेंड्स, ये सर्किट वेल्डिंग मशीन है। अभी मैंने इसको 60 के ऊपर रखा हुआ है। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, आप इसको जनरेटर पे यूज़ कर सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके घर में अच्छा सोलर सिस्टम लगा हुआ है, तकरीबन 2000 वाट का सोलर सिस्टम लगा हुआ है, तो आप उस पर भी यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने अच्छी तरीके से अपने साइलेंसर को वेल्ड कर लिया है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको वेल्डिंग भी करके दिखा दिया है इसका। आप इसको ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी चीज़ है। मैं तकरीबन 1 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। ये तकरीबन मैंने 9000 में ली है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने अपने ट्रैक्टर में जो मैंने वेल्ड किया था साइलेंसर, उसको मैंने लगा दिया है। आप देखें, ये जो हमने अभी वेल्ड किया है, अभी थोड़ा गर्म भी है ये साइलेंसर। तो फ्रेंड्स, अगर आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ लाजमी शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।